गाइस आई डोंट अंडरस्टैंड वन थिंग अबाउट आईफोन कि आईफोन में जो अलार्म सिस्टम है वो इतना बेकार क्यों है। जब भी हम अलार्म लगाते हैं हमें ये क्यों नहीं शो करता कि आप कितने घंटे सो रहे हो। लाइक एग्जांपल, हम अगर एंड्रॉइड फोन में अगर अलार्म सेट करते हैं तो हमें शो करता है, लाइक एग्जांपल आप 7 आवर्स सोने जा रहे हो, फिर 8 आवर्स ऑफ स्लीप साइकिल आपका होगा। बट आईफोन में वो शो ही नहीं करता, लाइक कैलकुलेट ही नहीं करता कितने घंटे का स्लीप साइकिल होने वाला है। एंड इट्स सो डिस्टर्बिंग, लाइक मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ। इफ़ देर इज़ एनी अदर सब्स्टिट्यूट प्लीज़ लेट मी नो इन कमेंट सेक्शन। अगर आप लोग भी ये प्रॉब्लम फेस करते हो तो ये कमेंट सेक्शन में बताओ। बाय बाय।